माशाल्लाह माशाल्लाह। शाम का टाइम चेक करें यार, अलहमियात, शाम का टाइम, सूरज ग्रूब होने का टाइम है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो अभी ये हमारे पास एक फ्रीज़र आ गया, इसका टायर पंचर है, तो इसके टायर को लगेंगे अभी पंचर। अभी ताजी लगा रहे नीचे जैक। अभी उस्तादी ने जैक लगा दिया था तो टायर को खोल लिया, तो देखते हैं अभी क्या करते हैं। अभी चेक करें, बिल्कुल जो ना खाली हो गया है पार्किंग एरिया। अभी तकरीबन 5:30 का टाइम है। चेक करें, ये सीधा जा रहा है जद्दा और मक्का शरीफ की तरफ। अभी फिर से तोड़ मत देना। क्यों? आगे जगह खाली है ना, इसलिए। पंचर लगाना था भाई, पंचर लगा दिया है। मैं थोड़ा अंदर चला गया था, वीडियो नहीं बना सका। तो अभी ये गाड़ी जा रही है, बिल्कुल रेडी है।